जो महाकाय है, जो सर्रा है, जो आदिदेव है, ये है सूर्य देव। ऐसे सर्वव्यापी को नमन करते हुए शुरू करता हूँ सूर्य के प्रति महान की गाथा। वहाँ का सूर्य मंदिर सिर्फ एक मंदिर नहीं है, ये जीवन दर्शन है। ओडिशा के भक्ति मानस का प्रतीक है, कला का एक नया नमूना है।